दादा मेले में मूंगफली खा रहे थे, तभी अचानक जोर की आवाज आई। एक जाइंट व्हील झूला बीच हवा में अटक गया। लोग घबराकर चीखने लगे। उसी वक्त सबसे ऊपर बैठी नवविवाहित दूल्हा दुल्हन की टोकनी एक बड़े झटके से टूट गई। दुल्हन का बैलेंस बिगड़ा और वो तेजी से नीचे गिरने लगी, लेकिन किस्मत से वो एक मोटी पाइप पकड़कर हवा में ही लटक गई और मदद के लिए चीखने लगी। समय बहुत कम था, तभी इस दादा ने हिम्मत जुटाई, तुरंत एक मोटी केबल तार मोड़ी, कमर में कसकर बांधी और बिना डरे सीधे झूले पर चढ़ गए। किसी तरह दादा दुल्हन तक पहुंचे और एक झटके में उसे अपनी ओर खींच लिया। फिर दुल्हन को पीठ पर बिठाकर दादा उसे सुरक्षित नीचे ले आए। ऐसे बहादुर दादा को एक लाइक सब्सक्राइब तो